दोस्तों मैं निर्मल बाइक रिपेयर आपको सामने यामा अल्फा स्कूटी आई हुई है जो गाड़ी सर्विस के लिए आई हुई है मेरे पास। दोस्तों इसकी कंडीशन इतनी ख़राब है कि हद से ज़्यादा। दोस्तों ये गाड़ी सर्विस कंपनी में होती थी। ये इसका एयर फिल्टर है दोस्तों, कभी साफ़ ही नहीं हुआ इसका एयर फिल्टर। देखो ये बिल्कुल डेड हो चुका है और कितनी डस्ट वगैरह भरी हुई है इस गाड़ी के अंदर, हद से ज़्यादा। ये बैटरी है, ये बैटरी में कभी भी बैटरी वाटर कभी चेक ही नहीं करा इसके अंदर कि है कि नहीं है। दोस्तों बिल्कुल सूखी पड़ी है बैटरी है, कोई पानी नहीं है इसके अंदर। और दोस्तों ये देखिए डिस्पेड बिल्कुल ही डेड हो चुके हैं आपके। ये इसके मैंने डिस्पेड खोले हैं इसमें से। दोस्तों ये देखो, अब ये लापरवाही जहाँ तो ग्राहक की कह सकते हैं, जहाँ मिस्त्री की कह सकते हैं कि बताया नहीं होगा कि ये आपका ख़राब है। दोस्तों ये लापरवाही से आपकी ये डिस्प्लेट ख़राब हो सकती थी बिल्कुल ही। ये मैंने देखा तो बिल्कुल डेड था ये। दोस्तों ग्राहक की तो है ये इसमें कि इसमें टाइम से सर्विस नहीं कराई, बिल्कुल भी लापरवाही। और ये देखिए आपको इंजन ऑयल, ये इंजन ऑयल निकला है जिसके अंदर। हम मिस्त्री को दोष नहीं कह सकते जी, ये ग्राहक का ही दोष होता है। मिस्त्री तो कहता है हर 1500 किलोमीटर पर सर्विस ऑयल चेंज कराइए, मगर ग्राहक ना कराए तो ये गाड़ी में फॉल्ट आता ही रहेगा। ऐसे ही लापरवाही करोगे तो नुकसान ही भुगतना पड़ेगा। दोस्तों मुझे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे मैं आपको और वीडियो दिखाता रहूं। जय हिंद।